أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا، وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. البتہ آگے اور آزمائے جاؤ گے اپنے مالوں میں اور اپنی جانوں میں، اور البتہ آگے کو اور سنو گے بہت سی باتیں دل آزاری کی ان لوگوں سے جو تم سے پہلے کتاب دیے گئے ہیں، اور ان لوگوں سے جو کہ مشرک ہیں، اور اگر صبر کرو گے اور پرہیز رکھو گے تو یہ تاکیدی احکام میں سے ہے. سورہ آل عمران کی 186 نمبر کی آیت آپ کے سامنے پڑھی گئی. اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں سے فرمایا کہ تم آزمائے جاؤ گے، تمہارا امتحان لیا جائے گا، اور تم کو مالوں سے بھی آزمایا جائے گا، جانوں سے بھی آزمایا جائے گا. سورہ بقرہ کے اندر بھی ایک آیت گزری ہے جس کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم ضرور بھی ضرور آزمائے جاؤ گے، خوف سے، بیماری سے، مالوں میں کبھی نقصان کر کے، کبھی جانوں میں نقصان کر کے. اور صبر کرنے والے جس کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں تم آزمائے جاؤ گے، مالوں میں کمی کر کے، جانوں کو، جانوں کے اندر نقصان کر کے، اسی طریقے سے جو خوف تمہارے اوپر تاریخ کر کے آزمایا جائے گا، ایسے لوگوں کے بارے میں وبشر الصابرین کہ صبر کرنے والوں کو بشارت ہو. یہ بہت بڑی چیز ہے کہ صبر کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، ان کو آپ بشارت سنا دیجئے، خوشخبری سنا دیجئے. اور ایک جگہ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون ولقد فتنا الذین من قبلهم فلیعلمن اللہ الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین. کہ کیا لوگوں نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ ان کو چھوڑ دیا جائے گا بغیر آزمائے؟ ان کو آزمایا نہیں جائے گا، ان کو جو فتنوں میں نہیں ڈالا جائے گا، یعنی امتحان کا نہیں لیا جائے گا. ان سے پہلے بھی لوگوں کو آزمایا گیا، اور آزمانے کا مقصد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ جان لے کہ کون منافق ہے اور کون مومن ہے. صرف یہ کہہ دے کہ ہم ایمان لائے ان کو چھوڑ دیا جائے گا، ایسا نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ ان کو آزمائیں گے. یہاں پر ایک بات یاد رکھنے کی ہے، اللہ تعالیٰ کو تو پہلے سے معلوم ہے کہ کون منافق ہے، کون مخلص ہے، کون مسلمان ہے. اللہ تعالیٰ کو آزمانے کی قطعاً ضرورت نہیں، اللہ تعالیٰ کو سب علم ہے، لیکن مجازن کہہ دیا گیا کہ تم آزمائے جاؤ گے. یہ آیت کریمہ اس وقت نازل ہوئی جبکہ جہاد کا اور قتال کا حکم نازل نہیں ہوا تھا. جہاد کا حکم 2 ہجری میں نازل ہوا. جہاد کا حکم نازل ہونے سے پہلے پہلے یہ آیت کریمہ نازل ہوئی. جہاد کا حکم نازل ہونے سے پہلے مسلمانوں کو حکم تھا کہ کفار اور مشرکین یہود و نصارہ کی اذیت رساں باتوں پر تم صبر کرنا. اگر وہ تم کو طعن و تسنیم ہیں اور تم کو برا بھلا کہیں اور تم کو اذیت پہنچائیں اور ایذائیں پہنچائیں تو تم اس کے لیے تیار رہو. ایذا پہنچائیں اگر وہ طعن و تسنیم کریں تو اس کی باتیں سننے کے لیے تم پہلے سے تیار رہو، اور تم کو اس کا جواب نہیں دینا ہے، تم کو صبر کرنا ہے، اور صبر کے ساتھ ساتھ تقویٰ بھی اختیار کرنا ہے. تو تم جو ہے یہ اس کا جواب مت دو، اس کے ساتھ لڑائی اور مباحثہ مت کرو، بلکہ درگزر کرو اور نظر انداز کرنے کی عادت اپنے اندر ڈالو. ایک حدیث مجھ کو اس وقت یاد آ رہی ہے جو بخاری شریف کی بہت ہی معتبر اور مستند کتاب کے اندر یہ واقعہ لکھا ہے اس تفسیر کے ضمن میں، کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گدھے پر سوار ہو کر کے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گدھے کی بھی سواری کرتے تھے، خچر کی بھی سواری کرتے تھے، گھوڑے پر بھی سوار ہوتے تھے. گدھے پر سوار ہونا، خچر پر سوار ہونا کہ یہ معیوب نہیں ہے، نبیوں کی سواری رہی گدھا اور خچر. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے ساتھ ایک صحابی جس کا نام سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے مقام کے ساتھ ہیں، ان کی عیادت کے لیے گدھے پر بیٹھ کر کے تشریف لے جا رہے تھے. راستے میں دیکھا کہ ایک مجمع جمع ہے جس کے اندر مسلمان بھی ہے، یہود بھی ہیں، اور اس کے اندر عبداللہ ابن ابی منافقوں کا سردار بھی ہے، اور حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی بھی بیٹھے ہوئے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا گدھا جب قریب آیا
तो अब्दुल्लाह इब्न उबै मुनाफिक जो मुसलमानों का बड़ा सख्त दुश्मन था, उसने अपने मुंह पर कपड़ा रख लिया। क्यों रख लिया? कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गधे के चलने की वजह से गर्दो गुबार उड़ रहा था, तो उस गर्दो गुबार से बचने के लिए निहायत ही हकारत के साथ और जिल्लत के साथ उसने यूं अपने मुंह पर कपड़ा रख लिया। अब्दुल्लाह इब्न उबै ने कपड़ा रख लिया। इतनी देर में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पहुंच गए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवारी से उतरे और उतर करके आपने सलाम किया और सलाम करके उन लोगों को इस्लाम की ईमान की दावत की और कुरान पाक की आयात आपने तिलावत फरमाई। तो अब्दुल्लाह इब्न उबै मुनाफिक कहने लगा कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी बात सच्ची हो सकती है, आप जो कहते हैं वो बातें सच्ची हो सकती हैं, लेकिन आपका बेवक्त यहाँ आना मुझे पसंद नहीं आया। देखिए उसका दबो लहजा, देखिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहा वो कि आपका यहाँ आना इस वक्त मुझको पसंद नहीं आया और आप जो है दीन की दावत यहाँ देने के लिए आ गए। मैं ये कहता हूँ कि आपके पास जो आए आप उनको दीन की दावत दीजिए, इस तरीके से आपका यहाँ आना मुझको पसंद नहीं आया। हजरत अब्दुल्लाह इब्न रवाहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो सहाबी थे वो कहने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका आना हमको पसंद आया और आप इसी तरीके से हमारी मजलिस में आते रहा कीजिए, आपके आने से मुझको खुशी होगी, हमारा ईमान बढ़ेगा, आपसे कुछ दीन की बातें सुनने का मौका मिलेगा, आप आया कीजिए। इस तरीके से लोगों आपस में, कुछ मुसलमान थे, कुछ यहूदी थे, कुछ मुनाफिक थे, आपस में बहस मुबाहिसा होने लगा और आपस में इतनी दूर तक ये बात पहुंची कि शायद अब लड़ाई की नौबत आ जाएगी, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौके की नज़ाकत से उन लोगों को समझाया, सहाबा किराम जो थे उनको समझाया तो वो लोग खामोश हो गए। उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल जरा नाराज हुआ। जाहिर बात है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इंसान थे, हम भी इंसान हैं, आप भी इंसान। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब्दुल्लाह इब्न उबै मुनाफी की बात से बड़ी अज़ियत पहुंची और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवार होकर के उस सहाबी के पास गए, यानी हजरत सअद इब्न उबादा के पास गए और जाकर के उनसे बताया कि देखो ए साहब, मैं रास्ते में आ रहा था, मजमा जमा था और मैं वहाँ गया और अब्दुल्लाह इब्न उबै ने मेरे साथ इस तरीके से बात की और मेरी गुस्ताखी की और मेरी बातों को उन्होंने बुरा समझा। तो हजरत सअद इब्न उबादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उनकी बातों से दरगुजर कर दीजिए, आप उनको माफ़ कर दीजिए, आप अल्लाह के रसूल हैं, आप खुदा की कसम आप अल्लाह के रसूल हैं, वो खुदा जिसने आपके ऊपर कुरान नाजिल किया, आपको नबी बनाया, आपसे उनको दुश्मनी है, आपसे उनको अदावत है, आपके ताल्लुक से उनके दिल के अंदर कीना है और आप या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप उनकी बातों को नज़रअंदाज करके माफ़ कर दिए। क्यों? इसलिए कि आपके मदीना आने से पहले पहले उसकी ताज पोशी, ये बात मैं कई रोज पहले कह चुका इसी मजलिस में कि अब्दुल्लाह इब्ने उबै को हजरत और औस के कबीलों ने अपना सरदार बनाने का तायुन कर लिया था, सरदार बनाने का फैसला कर लिया था, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना आने की वजह से उसके दिल का जो अरमान था सरदारी का, सरदार बनने का, कबीलों के दोनों कबीलों का सरदार बनने का, उसके अरमानों पर पानी फिर गया। तो या रसूल अल्लाह, सअद इब्न उबादा कहते हैं, या रसूल अल्लाह, उसके दिल के अंदर सरदारी की ख्वाहिश थी, दोनों कबीलों का सरदार बनने का अरमान था, लेकिन आपके आने की वजह से उसके अरमानों पर पानी फिर गया, ओस पड़ गई और उसकी सरदारी धरी की धरी रह गई और वो अपनी जबान के जरिए से, अपनी बातों के जरिए से अपने गुस्से का इजहार कर रहा, या रसूलल्लाह बस जाने दीजिए, दरगुजर कर दीजिए, माफ़ कर दीजिए। और हकीकत में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत यही थी, दरगुजर करने की, माफ़ करने की, बदला लेने की आदत नहीं थी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो अल्लाह ताला इस आयत करीमा के अंदर यानी सूरह आले इमरान की 186 नंबर की आयत में फरमा रहे हैं कि तुमको आजमाया जाएगा, तुम्हारा इम्तिहान लिया जाएगा मालों के जरिए से, जानों के जरिए से, जब भी मौका मिलेगा, जब जो है तुम आजमाइश के लिए, इम्तिहान के लिए तैयार रहना। जो सख्त दीनदार परहेजगार होगा उसका इम्तिहान भी सख्त और उसकी आजमाइश भी सख्त होती है, और जो ईमान के एतबार से कमज़ोर रहता है उसका इम्तिहान और उसकी आजमाइश भी कमज़ोर होती है। अल्लाह ताला को मालूम है कौन बंदा मजबूत है, ताकतवर, इसलिए तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं सबसे ज़्यादा सख्त इम्तिहान और सबसे ज़्यादा सख्त आजमाइश नबियों की होती है, उसके बाद उनके मानने वालों की आजमाइश होती है,
उसके बाद जो है दर्जा बदर्जा जो जितना ईमान का मजबूत और पक्का होगा उसकी आजमाइश भी उतनी सख्त होगी, और जो ईमान के अंदर कच्चा होगा उसकी आजमाइश और उसका इम्तिहान भी कच्चा होगा यानी हल्का फुल्का होगा। तो ऐसा आयत करीमा के अंदर जो बात कही गई है हम लोगों को भी मौजूदा दौर में जो बीमारियों का दौर चला हुआ है, नुकसान हो रहा, कारोबार के अंदर नुकसान हो रहा, हम लोगों को भी इन दिनों में इन इम्तिहानात में कामयाब होने की दुआ करनी चाहिए और सब्र करना चाहिए, और सब्र के साथ साथ तकवा भी इख्तियार करते रहना चाहिए, क्योंकि सब्र से मुसीबतें हल्की हो जाती हैं, सब्र से मुसीबत आसान हो जाती है, और तकवा इख्तियार करने से हमारे साथ की तकमील होती है। ये दोनों चीज़ें कामयाबी की कुंजी है, कामयाबी की करीद है, कि आदमी जब सब्र करता है सब्र करने से मुसीबतें आसान हो जाती हैं। जब आदमी ये सोचता है भाई हमारे पर ये मुसीबत आनी थी, अल्लाह ताला ने हमारे मुकद्दर में ये मुसीबत लिख दिया था, ये मुसीबत आ गई, दिल को ढार से बनती है, दिल को इत्मीनान होता है। और जब आदमी तकवा इख्तियार करता है, अल्लाह के हुक्मों पर चलता है, देख करके तकवा इख्तियार करता है और कदम को फूक फूक करके रखता है, शरीयत के अहकाम को देखता, अल्लाह की मर्जी को और अल्लाह की मंशा को देख करके ज़िंदगी गुजारता है, तो हमारे साथ यहाँ की तकमील होती है। इसलिए हम लोगों को भी मौजूदा दौर में जो मुसीबतें आ रही हैं, जो आजमाइशें आ रही, अल्लाह की तरफ से तो बहुत आसान आजमाइश है। हम लोग देखिए इतनी आजमाइशों में भी खाना खा रहे हैं, मस्जिद के अंदर सुकून से नमाज पढ़ रहे हैं, कारोबार भी हल्का फुल्का चल रहा, लेकिन वो अंबिया किराम जिसके जिस्मों को आरों से चीर दिया गया, सहाबा किराम में से बाद सहाबा किराम को आग के अंदर डाल दिया गया, आग के अंदर उसको भून दिया गया, इतनी सख्त आजमाइश उनकी हुई, हम लोग तो उस लायक है नहीं, और अल्लाह की नज़र में हमारा वो मकाम भी नहीं है कि इतना सख्त इम्तिहान लिया जाए, इतनी सख्त आजमाइश हो। अल्लाह तआला से दुआ है कि अल्लाह तआला तमाम मुसलमानों की शरीयत मुतहरा पर मुकम्मल अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। सुभान अल्लाह व बिहमदिही सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।